हब्स घुटन शदीद गर्मी मानसून सीजन में पोल्ट्री बर्ड्स को प्रोबायोटिक्स, प्रीबायोटिक्स, यीस्ट, एंजाइम्स, अमाइनो एसिड्स, विटामिन्स और चिलेटेड मिनरल्स की फराहमी के सिलसिले में प्रोडिलैक पाउडर पैकिंग खरीदें। 10 ग्राम की इस पैकिंग की जानदारों के लिए मिकदार 1 ग्राम फी 20 किलोग्राम औसत जिस्मानी वजन के हिसाब से है, मतलब लगभग 1 किलोग्राम जिस्मानी वजन के 20 बर्ड्स के लिए 1 ग्राम प्रोडिलैक पाउडर को एक वक्त की खुराक में या मसलसल 10 घंटों में इस्तेमाल होने वाले पानी में डालें। बाकायदा हल पजीरी के बाद फ्लाक को पीने के लिए दें और मसलसल 7 से 10 दिनों तक ये अमल जारी रखें।